हेलो हेलो की खराब चुप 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 चुप। ठीक है। सब बढ़िया। हाँ कहाँ हो तुम अभी? अरे यहाँ पे दुकान पे बैठे हुए हैं। किसके साथ है? खुदो है। कौन मादरचोद के साथ हो? हाँ अरे वो मादरचोद बहुत हरामी है रे, मादरचोद का बच्चा। क्या है कि उसके साथ रंडी का बच्चा के साथ घूमते हो रे, मादरचोद के बच्चा के साथ? बहुत बड़ा बेवड़ा बात, मादरचोद रंडी का बच्चा छिनाल इधर उधर मादरचोद मुंह मारते रहता, लड़की छेड़ते रहता। मत घूमो रे मादरचोद के साथ, उसके साथ। खराब है क्या?